हेलो टू ईच एंड एवरीवन गाइस। तो आज हम बात करने वाले हैं लॉजिटेक G512 कार्बन मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। तो गाइस सबसे पहले हम बात करेंगे इस कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। ये कीबोर्ड बना है एल्यूमिनियम मैग्नीशियम अलॉय से। कीबोर्ड थोड़ा सा हैवी है बट वो आपको बहुत फेवर करेगा, क्योंकि जब मैं खेल रहा हूँ, जब मेरा कुछ राउंड चल रहा है, मैं हिला रहा हूँ कीबोर्ड बार बार कि स्टेडी रहे, टेढ़ा मेढ़ा ना हो। एंड बिल्ड क्वालिटी इतनी स्ट्रॉन्ग है कि इजीली टूटेगा नहीं। सेकंड, मेरा कलर फेवरेट कलर है ब्लैक एंड कीबोर्ड भी ब्लैक है, मैट फिनिश है। बहुत एक स्मूथ सी फीलिंग आती है जब आप कीबोर्ड यूज करते हो एंड स्पेशली ये मैट फिनिश की वजह से मुझे कीबोर्ड बहुत पसंद है। एंड बहुत ही एक एलिगेंट और एक डिसेंट लुक देता है ये आपके हाथ में जब आप चला रहे हो, कीबोर्ड यूज कर रहे हो। एंड इसकी जो RGB लाइटिंग है वो भी और निभर के आती है। मेरी तो हमेशा से आदत रही है जब से मैं खेलता हुआ आया हूँ कि मैं ऐसे कीबोर्ड नीचे रख के खेलता हूँ। बट यस, मैंने बहुत लोगों को देखा है जिनको कीबोर्ड थोड़ा ऐसे उठा हुआ चाहिए होता है एंड इस कीबोर्ड में वो है, जैसे आप देख सकते हो इधर। एंड ये कीबोर्ड ऐसे आप ऊपर रख के अपने कंफर्ट के हिसाब से खेल सकते हो एंड इसको आप एडजस्ट कर सकते हो। अगर आपको ऊपर नहीं चाहिए तो आप थोड़ा सा ऐसे करके अलाइन करके आप इतना रख सकते हो। यस, ये चीज भी काफी अच्छी दी है लॉजिटेक वालों ने। लॉजिटेक जी वालों ने गाइस इस कीबोर्ड में क्लिकी कीज प्रोवाइड करी है आपको एंड मैकेनिकल कीबोर्ड है ऊपर से, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। G512 कार्बन मैकेनिकल इसलिए इसका नाम दिया गया है क्योंकि इसके अंदर क्लिकी कीज है, आवाज से ही आपको सुनाई देता है। एंड सेकेंड, ये कीबोर्ड स्पेशली फॉर अ प्रो गेमर माई सेल्फ मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें रिस्पॉन्स टाइम चाहिए होता है गेम के अंदर। एंड जितना कीबोर्ड बेटर रहेगा, मैकेनिकल रहेगा, उतना एक प्रो प्लेयर के लिए बेटर रहता है। क्योंकि आज के डेट में अगर आप कोई भी प्रो प्लेयर देखते हो तो वो मैकेनिकल कीबोर्ड ही यूज करते हैं। एंड अगर आप कैजुअल गेमर्स को भी देखते हो, वो भी मोस्टली 90% ऑफ द प्लेयर्स यूज मैकेनिकल कीबोर्ड। आई एम वेरी हैप्पी कि मेरे को भी ये यूज करने का मौका मिल रहा है। इस कीबोर्ड में एक और चीज है कि इसमें आपको एक USB पोर्ट भी दे रखा है कि जिससे आपको अगर कुछ चार्ज करना है या आपको यूज करना है तो आपको अपने PC CPU तक नहीं जाना पड़ेगा। वो USB पोर्ट ये रहा। तो मैं आपको टेस्ट करके भी दिखाता हूँ कि अगर मुझे कभी जैसे मैं स्ट्रीम कर रहा होता है, सबको पता है फोन से चार्ज पड़ता हूँ, तो चार्ज रखने के लिए मैं इधर से चार्ज करता रहता हूँ उसको। इट्स वेरी इजी फॉर मी करने के लिए। तो ये फीचर काफी अच्छा है, काफी कन्वीनियंट है, मैं बोलूंगा इजी एंड चार्जिंग हो रही है। और RGB लाइटिंग के बारे में अगर बात करें तो हम गेमर्स को RGB से तो प्यार है, ये सबको पता है कि हम सबको RGB से प्यार है। हमारी हर चीज, हमारे हर गियर्स, हमारे जो इक्विपमेंट्स रहते हैं, पेरिफेरल से लेके एवरीथिंग, हमें RGB चाहिए ही चाहिए होता है, हमारे कमरे में भी। तो यस, इस कीबोर्ड के अंदर RGB लाइटिंग भी है। मैंने अभी बिल्कुल एक ब्लू लाइटिंग डाल रखी है, बिल्कुल सटल सी। पर इसके अंदर आप हर एक एक की लाइटिंग चेंज कर सकते हो, या तो बहुत सारी वैरायटी है जो आप चूज कर सकते हो। एक सिंपल सा एक सॉफ्टवेयर है लॉजिटेक G हब, जहाँ पे आपको डाउनलोड करना है, जैसे मैंने खोल रखा है एंड वहाँ पे आपका G512 कीबोर्ड आ जाएगा, शो करेगा आपको लिटरली सिर्फ एक सिंगल क्लिक पे। यहाँ पे आप सब चेंज कर सकते हो, प्रीसेट, फ्रीस्टाइल, एवरीथिंग। एंड एक वन ऑफ द बेस्ट पार्ट ये है कि ऑलरेडी जो प्रो प्लेयर्स हैं या तो लोग हैं जो यूज करते हैं कीबोर्ड एंड उन्होंने जो सेटिंग करी हुई है RGB की, वो आप डायरेक्टली जाके डाउनलोड कर सकते हो एंड यूज कर सकते हो उस कीबोर्ड पे बिना अपनी खुद की बनाए। तो अगर आपको मेहनत नहीं करनी, अगर आप आलसी हो मेरी तरफ, तो डायरेक्ट आप एक क्लिक पे उनकी RGB सेटिंग्स यूज कर सकते हो। यहाँ पे मेरे जो भी इक्विपमेंट्स है सब शो करेंगे, मेरे को सिर्फ एक सिंगल क्लिक करना है। यहाँ पे इतने सारे फीचर्स है। लाइटनिंग ट्राई करते हैं, ये लाइटनिंग इफेक्ट एंड इसका साइकिल, बाउंस, रैंडम हम सब चेंज कर सकते हैं। इसके अंदर एक और चीज ये है कि अगर आपको लाइट्स ज्यादा फास्ट चाहिए तो आप इसकी स्पीड बढ़ा सकते हो, अगर आपको स्लो चाहिए तो आप स्लो कर सकते हो। एंड एक वन ऑफ द बेस्ट चीज जो मुझे लगती है वो है कि इधर जाके ये जो आप देख सकते हो फ्रीस्टाइल वाला इफेक्ट, जो हमारी सब गेमर्स की जिंदगी WASD से स्टार्ट हुई है गाइस, सबको पता है WASD वाले कितना मीनिंगफुल है। तो यहाँ पे जाके मैं सिर्फ WASD का क्विक कलर पे यहाँ पे चूज करके मैं सिर्फ कलर चेंज कर सकता हूँ। जैसे मैंने रेड कर रखा है, मैं इसको पर्पल कर सकता हूँ WASD को। अब आप देख सकते हैं मेरा पूरा कीबोर्ड ब्लू है बट सिर्फ ये 4 कीज WASD की पर्पल है। एवरीथिंग यू कैन चेंज, फुल कस्टमाइजेबल। इसकी लाइटिंग भी बहुत अच्छी है, अगर अंधेरा करके देखेंगे तो लाइट काफ़ी उभर के आएगी। बीइंग अ प्रो गेमर माई सेल्फ, ये कीबोर्ड मेरे लिए तो 10 आउट ऑफ 10 है, क्योंकि मेरे लिए एक कीबोर्ड स्टेडी रहना कितना इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए एक कीबोर्ड की लाइटिंग, उसकी कीज, रिस्पॉन्स टाइम कितना इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप एक कैजुअल गेमर हो या फिर आप एक प्रो गेमर हो मेरी तरह एंड आप कीबोर्ड सोच रहे हो कौन सा लेना चाहिए,
तो ये कीबोर्ड मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा एंड डिस्क्रिप्शन चेक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।